नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर अनुराधा आपको विंटर की 3 बेस्ट ड्राई कफ रेमेडी के बारे में बताती हूँ। फर्स्ट ब्रांड अल्बा 30 जो कि ड्राई पेनफुल कफ होता है। टॉकिंग करने से और मूविंग करने से एग्रावेशन इसमें देखने को मिलता है। सेकंड हमारी रूमस क्रिस्पस है जो कि एक्सट्रीमली टिंगलिंग कफ होता है। कोल्ड एयर इनहेल करने से और टॉकिंग करने से इसमें भी दिक्कत होती है। थर्ड हमारी स्पॉन्जिया टोस्टा ड्राई बार्किंग कफ होता है और मिडनाइट एग्रावेशन देखने को मिलता है। थैंक यू।